Hello friends, my name is Dr. Deepak Prakash Pathak. I am practicing in डायरी since 10 years along. आजकल रिसेंट में जो एक बीमारी चल रही है, सर्दी खांसी, बच्चों में हो या अडल्ट्स में हो, वो अभी कहीं जा नहीं रही है। कितना भी दवाई लो कुछ कम नहीं हो रही है। तो थोड़ा अल्टरनेटिव मेडिसिन की तरफ से कुछ दवाई अभी लॉन्च हुई है मार्केट में। मैं जस्ट ये वीडियो इसकी एजुकेशन के पर्पज़ के लिए बनाया हूँ और कोई पर्पज़ के लिए नहीं। आप डायरेक्टली केमिस्ट से ये परचेस करके खाना नहीं है, आप अपने डॉक्टर से ही कंसल्ट करके ही खाना है इस दवाई को। इस दवाई का नाम है मधुरोज ग्रैन्यूल्स। ठीक है। दिस इज़ यूज फॉर कफ एंड कोल्ड केयर। आपको क्लियर दिखाई दे रहा है? इस साइड में डोसिंग कम्प्लीटली लिखा है और इस साइड में कंटेंट्स लिखे हैं। उसके कंटेंट्स है शुंठी, गुड़ुचि, पिपली मूल, मुस्तक, वसाका, यष्टि मधु और कंटकारी, तुलसी। और ये सब कंटेंट्स अभी सर्दी खांसी पे अच्छी तरीके से काम करते हैं। इसका पैकिंग इस तरीके से आता है, बॉक्स पैकिंग होता है। आपको ओपन करना है। सीरीज इसके अंदर कैप के अंदर आप इसको ओपन करने के बाद दवाई लेनी कैसे है वो आपको बॉक्स पे तो मेंशन किया है, मगर इतना क्लियरली दिखता नहीं है। कैप रिमूव करने के बाद इसके अंदर एक छोटा सा एक कंटेनर टाइप दिखता है, उसको पूरा भर के लेना है। छोटे बच्चों के लिए एक ही टाइम लेना है और बड़ों के लिए उसे 2 टाइम लेना है। वो 2 पूरा कप्स भर के एक टाइम पे लेना है बड़ों के लिए। अभी मैं आपको इसको रिफ़िल करके दिखाता हूँ। इसको ओपन कीजिए। ये कैप होता है इसके ऊपर। सी, यू हैव टू फिल इट लाइक दिस। ये पूरा भर के लेना है। ये आप जब पूरा भर के लोगे, बच्चों के लिए एक टाइम पे एक ही बार, बड़ों के लिए 2 टाइम पे 2 बार। दिन में इसको कितनी बार कैसे खाना है ये आपको आपके डॉक्टर ही बताएंगे। इसको बिना डॉक्टर की सलाह बिल्कुल लेना नहीं है। और अभी के रिसेंट के सर्दी खांसी के लिए ये बहुत ही गुणकारी है। इरिटेशन, गले का इरिटेशन तुरंत चले जाता है। जो ड्राई कफ होता है उसे 2 या 3 दिन में अच्छे तरीके से राहत मिलती है। और आप इसको नज़दीकी मेडिकल दवाई से ले सकते हो। और इसका नाम आप एक बार फिर से नोट कर लीजिए, मधुर्स कंपनी का है। मैन्युफैक्चर्ड और मार्केटेड बाय मधु हेल्थ एंड न्यूट्रिशन प्राइवेट लिमिटेड, राम टेकड़ी, हड़पसर, पुणे। इट्स एन हर्बल प्रिपरेशन। थैंक यू फॉर वॉचिंग।